ये भाई साहब मार्च कोई महीना है या मिक्सचर नमकीन है सुधरी, सब कुछ इसी महीने में हो रहा है। इस महीने में मेरा भाई होली खेल ली, एग्जाम दे दिए, वर्ल्ड कप जीत गए, वर्ल्ड वॉर देख ली, इधर रमजान आ गए, उधर गैस सिलेंडर खत्म हो गया, इधर नवरात्रि शुरू होगी, सुबह धूप पड़ रही है, शाम को बारिश आ रही है, दिन में ठंड लग रही है, घटे बड़े जो IPL भी इसी महीने में आएगा मेरा भाई। इससे बढ़िया तो मेरा भाई रक्षाबंधन और दिवाली और क्रिसमस भी इसी में ऐड करके 2027 लगा तो सुधरी। पता चले मेरा भाई 31 मार्च को कोई उल्का पिंडी आ रहा है, इधर वही गैस की टंकी भरने में टेंशन ले रहा हूँ।